अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल चाल है आप सब लोगों का। यार यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो जितना हो सकता है। अभी बकरियां लेकर यार वापस जा रहे हैं घर में। बकरियों को रजा लिया है इसलिए ना घर जा रहे हैं। तो प्लीज़ कमेंट और शेयर, लाइक, फॉलोवर सब चाहिए आप लोग। आप भाई लोगों की सपोर्ट चाहिए हमें।